તો નમસ્કાર મિત્રો ગુજરાતી અપડેટ યુટ્યુબ ચેનલમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે તો મિત્રો થોડા દિવસો અગાઉ ગોંડલમાં રાજકુમાર ઝાટ નામના યુવકની ડેડ બોડી મળી હતી અને ત્યાર પછી આ રાજકુમાર ઝાટના પરિવારજનો દ્વારા ગોંડલના પૂર્વ ધારાસભ્ય જયરાજસિંહ જાડેજાના દીકરા ગણેશભાઈ ગોંડલ ઉપર આરોપ લગાવવામાં આવ્યા હતા જોકે મિત્રો એને લઈને અત્યારે રાજસ્થાનના વકીલે ગણેશભાઈ ગોંડલ અને જયરાજી જાડેજા વિશે શું કીધું તે ચાલો વિડીયોમાં આપણે જોઈએ નમસ્કાર સાથીઓ भीलवाड़ा के यूपीएससी छात्र राजकुमार हत्याकांड को लेकर सत्रह तारीख को कलेक्ट्रेट पे पहुंची छत्तीस बिरादरी का मैं धन्यवाद ज्ञापित करता हूं साथियों हम लगातार संघर्ष कर रहे हैं और राजकुमार के परिवार को न्याय मिले इसके लिए हम लोग लगातार कोशिशें कर रहे हैं जिस बाहुबली विधायक जयराज सिंह जडेजा उनके परिवार पर राजकुमार के पिता रतनलाल जी बार बार आरोप लगा रहे उनको लेके ना तो गुजरात का प्रशासन जागा है ना खिलाफ अभी तक आर दर्ज हुई और ना ही कोई उस मामले की कोई सुध ली जा रही है जबकि इस मामले में जयराज जडेजा का परिवार फेक वीडियो और ऑडियो वायरल करके इस मामले को पूरी तरह से दबाने की कोशिश कर रहा है फिलहाल भीलवाड़ा जिला कलेक्टर सभा में मेरे व्यक्तव्य को गोंडल के पूर्व महाराजा भगवत सिंह जी ज्योतेंद्र सिंह जी हिमांशु जी से जोड़ के गलत तरीके से फैलाया जा रहा है जबकि मैंने गोंडल के कथित राजा बनकर बैठा बाहुबली जयराज जडेजा और उनके बेटे गणेश जडेजा को लेके ये कहा था कि वो ही बाहुबली हैं, तो हमारे आम ने सामने आके लड़ क्यों गरीब के बच्चे को सतैर क्यों गरीब के बच्चे को निर्मक तरीके से मारा गोंडल में राजा भगवत सिंह जी तो गुजरात के वो पहले राजा थे जिनको गरीबों का डॉक्टर महाराजा कहा गया गरीबों के लिए दिन रात सेवाएं करते थे जब बाहर से डॉक्टर बन के के लौटे तो उन्होंने राज्य प्रशासन में बहुत से सुधार किए उन्होंने जैसे हमारे मारवाड़ी भाई राजस्थान के अंदर जो गाँव के अंदर स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी सड़कें प्याऊ बनाते हैं वैसे उन्होंने अपने गोंडल की रियासत में खूब ये काम करवाए उन्होंने यूनिवर्सिटी के माध्यम से पुरुष और महिलाओं दोनों को मुक्त और अनिवार्य शिक्षा देने की व्यवस्था की और वो पहले राजा थे जिन्हें चौथी क्लास तक लड़कियों के लिए अनिवार्य शिक्षा लागू की देश का पहला कर मुक्त राज्य था इन्होंने महिलाओं के लिए जो तो जरूरी पर्दा पड़ता पर था, था उनको हटाने वाला पहला राज्य था इन्होंने ऐसे अनेकों कार्य इतिहास में दर्ज है जिनपे हमारी छत्तीस बिरादरी को गर्व है हम तो राजकुमार के परिवार को न्याय दिलाने के लिए हिमांशु सिंह जी से भी अपील करते हैं कि आप इस लड़ाई में हमारा साथ दीजिए और हमारे साथ में सरकार को भी हमारी पूरी बात बताया कि गरीब के परिवार को यूपीएससी के छात्र को न्याय नहीं, नहीं मिल रहा हमारी आज भी मांग है कि सीबीआई की इस मामले में जांच हो और उस तथा कथित बाहुबली जयराज जडेजा को तो आज भी चुनौती है कि परिवार को न्याय दिलाने के लिए हम हर मोर्चे पे लड़ेंगे सदन से लेके सड़क तक लड़ेंगे जब भी आर पार की लड़ाई का तुम्हारा मानस हो तेरा टाइम रख देना तुम्हारी जगह रख देना सारी चीजें तुम्हारी रख देना हम लोग तैयार खड़े आमना सामना करने के लिए तुम्हें एक इस मामले में जब तक सीबीआई जांच नहीं होगी તપતકીએ તો મિત્રો આ વિડીયોમાં તમે જોઈને આ જે વકીલ છે એમને જયલાજસિંહ જાડેજા અને ગણેશ ગોંડલ વિશે આ વિડીયોમાં શું કીધું તો મિત્રો તમારું આ વિડીયો વિશે શું કહેવું છે કોમેન્ટમાં જરૂરથી જણાવજો અને આવી ગુજરાતને લગતી અપડેટ્સ જો તમે મેળવવા માંગતા હો તો વિડીયોને એક લાઇક કરી દેજો અને સાથે સાથે ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ પણ જરૂરથી કરી દેજો